हो जग चुका होगा। तो जब ये खाना खा लें या खाना खाए हुए कुछ देर हो जाए तो खुश्की की वजह से जो फुम मैदा है यानी मैदे का जो मुंह है वो बंद हो जाएगा। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम बाब को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो हमें मौजू पे बात करने का कहा गया है वो है जी हिचकी। हिचकी को इसके अलावा इख्तिलाज मैदा भी कहते हैं और ये मैदे की खुश्की की एक अलामत है और ये मैदे की एक गैर इरादी हरकत भी कह सकते हैं इसको। ये कैसे होगा? जब रिया की बंदिश हो जाएगी, मैदे में बोझ होगा, जलन होगी, कब्ज़ का ये मरीज़ होगा, मैदा जब इनका कमज़ोर हो जग चुका होगा तो जब ये खाना खा लें या खाना खाए हुए कुछ देर हो जाए तो खुश्की की वजह से जो फुम मैदा है यानी मैदे का जो मुंह है वो बंद हो जाएगा। तो अब उसमें से जो ऑक्सीजन जो हम सांस लेते हैं ऑक्सीजन मैदे में जाती है और मैदे में जाके कीमियाई अमल के तहत खुराक हज़म होती है। ग़िज़ा जो है वो टूट फूट का शिकार होती है, टूटती फूटती है। तो जो ऑक्सीजन है उसका माने हो जाता है कि यानी ऑक्सीजन मैदे कबूल ही नहीं करता। तो उसको खोलने के लिए जो मैदे में अपना उसको खोलने के लिए वो एक गैर इरादी हरकत आएगी जिसको हिचकी कहते हैं। तो इस हिचकी को ज़्यादातर तो ये खुश्की का ही मरज़ माना जाता है। खुश्की का मरज़ है, आप इसको गर्म चीज़ देंगे तो इंशाल्लाह गर्म दें या गर्म तार चीज़ दें तो जैसे ही ये खुश्की ख़त्म होगी तो ऐटोमेटिकली हिचकी ख़त्म हो जाएगी। अब कई इसके और भी टोटके भी हैं, कई इलाज भी हैं। अलबत्ता जो क़ुरान मुफ़रज़ा में जो आज इसका इलाज करेंगे वो इसको देंगे इन गर्म अपना जो खुश्क लोग हैं इनको देंगे जी 5 हाज़म। 5 हाज़म में सुंड है, नशातर है, फ़िलफ़िल स्याह है, फ़िलफ़िल दराज है, पिपला मोल, ये चीज़ें आप 10-10 ग्राम लेंगे। पुदीना इसमें 20 ग्राम है। गंधक, सौंफ, सोडा बाइकारब और रेवंद खताई ये चीज़ें आप 40-40 ग्राम लें। इलायची छोटी आप 25 ग्राम लें। अगर ये लोग ब्लड प्रेशर के मरीज़ नहीं हैं, ब्लड प्रेशर का इन्हें पहले मसला नहीं बनता तो आप इलायची वाली जगह पे काला नमक भी डाल सकते हैं 25 ग्राम, तो वो डाल लें। तो इसका सूप बना लें। आप ये चुटकियों से ले, चुटकी ज़ुबान पे रखी और अंदर कर दी, पानी पीने की ज़रूरत नहीं है और बहुत 1-2 चुटकी लेने से ही ये आपकी जो हिचकी है ये ठीक हो जाएगी। और इसके साथ अगर फिर भी ठीक नहीं हो रही तो थोड़ी सी ज्वारिश कमूनी ले लें, वो भी आप 2 चने के बराबर। जब आपकी चुटकी ये आप 5 हाज़म की खाएंगे तो 2 चने के बराबर आप ज्वारिश कमूनी वो भी ले लें। तो गर्म पानी से जब आप इस्तेमाल करेंगे तो ये इंशाल्लाह अगर वो वक्ती है तो वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगी, लेकिन अगर पुरानी हो चुकी है तो फिर आप ये वाली जो 2 चीज़ें हैं आप कुछ अरसा इस्तेमाल कर लें, हफ्ता एक इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह हिचकी वाला मसला दूर हो जाएगा। मुझे उम्मीद है ये हिचकी वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।